बीड़ी पीने के इतने फायदे होते हैं मैंने सोचा नहीं था। जैसे जैसे ये सर्दी बढ़ती जा रही है वैसे वैसे मेरी खांसी भी बढ़ती जा रही है। ओए तिल्ली, मेरे पास एक आइडिया है जितने तेली खाती तय हो जाएगी। कैसा आइडिया? तू पापा की बीड़ी पी ले। पापा की बीड़ी का तो पता नहीं, पर मुझे एक ऐसी बीड़ी पता है जिससे खांसी 2 मिनट में भाग जाएगी। इस बीड़ी को बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे तेज पत्ता और लौंग, इलायची, काली मिर्च को कूटकर पाउडर बना देंगे। फिर तेज पत्ते को गोल गोल घुमाकर रोल बना लेंगे और धागे से इसको बांध देंगे। और हमने जो लौंग इलायची का पाउडर बनाया था उसको इसके अंदर भर देंगे। फिर इसको गैस पे जलाओ और पी के धुआं उड़ाओ। अरे वाह, इससे तो मेरी खांसी भाग गई। क्या आपने भी ऐसी बीड़ी पी है? कमेंट में जरूर बताना।